Good morning to all my dear students and a warm welcome in the class of English text standard 10. Today I am going to explain you unit 6 or lesson number 6 from your supplementary reader book, and the name of your book is Footprints Without Feet. Lesson 6, The Making of a Scientist, written by Robert W. Peterson. Characters of the story are Richard H. Ebright. He is a multifaceted genius, a very great intelligent scientist, debater, and many more qualities he has in himself. Used to collect butterflies since his childhood. बचपन से ही उन्हें butterflies को collect करना बहुत ही अच्छा लगता था. Worked on monarch butterflies, the cell and its DNA. These are all the topics which he has tried to cover up or do researches on these topics. Inspired by his mother, Dr. Urquhart, and his social teacher, R.A. Wearer. Second character of the story is Ebright's mother, the mother of scientist. Encouraged and inspired Ebright's interest in learning. Got him the book, The Travel of Monarch X, that changed his son's life. So, mother gave him the book, and the title of that book was The Travel of Monarch X. Dr. Urquhart is the third character of the story. Taught at University of Toronto, Canada. So we can consider here that he was the professor at University of Toronto. Helped Ebright with new ideas and lots of suggestions and advices. Fourth character is Richard A. Wearer, social studies teacher. इन्होंने भी बहुत ही help किया है Ebright को boost up करने में. Richard H. Ebright published Theory of How Cells Work in an article in the Proceedings of the National Academy of Science at the age of 22. Now, let us go through and start with the summary. Richard Ebright जो थे, उन्होंने एक theory बनाई थी और publish किया था उन्होंने the National Academy of Science में, और at that time he was of just 22 years old. He grew up in reading in Pennsylvania. There he was not able to do anything. जहाँ पे उनका born and brought up हुआ था, वहाँ पे उन्हें काम करने को कुछ भी नहीं था. Even he was not able to play football or baseball. But he said that there he could do one thing, collect things. वहाँ पे उनका जो likings था, वो शायद उन्हें नहीं करने को मिलता था. से फॉर एग्जाम्पल की फुटबॉल खेलना, बेसबॉल खेलना, वो सब उस जगह पर रीडिंग्स में, रीडिंग इज द नेम ऑफ द प्लेस, वहां पर उनका लाइकिंग्स पूरा नहीं होता था. बट उन्होंने एक बात बताई है कि वो एक काम कर सकते थे, और वो काम क्या था, कलेक्ट थिंग्स. क्या चीजों का वो कलेक्शन करते थे. In kindergarten, Ebright collected butterflies. Kindergarten, KGs जिसको अपन कहते हैं, उस टाइम से लेके ही उन्हें butterflies को collect करना बहुत ही अच्छा लगता था. He also collected rocks, fossils and coins. He would observe sky at night too. रात भर वो sky को observe किया करते थे. He would live with his mother, who encouraged his interest in learning. So
we can consider over here that Ebright's learning was only and only inspired by his mother. She would take him on trips, bought him telescope, microscope, camera, mounting materials and other materials required for learning. माउंटिंग मटेरियल्स मींस ट्राइपॉड जिसको कह सकते हैं, स्टैंड कह सकते हैं जिसके ऊपर अपन कैमरा रख सकते हैं, और जो भी उनकी लर्निंग मटेरियल्स उनको रिक्वायर्ड होते थे, ऑल दोज डिजायर्स, ऑल दोज वांट्स ऑफ एब्राइट वर फुलफिल्ड बाय हिज मदर. वो उन्हें डिफरेंट डिफरेंट ट्रिप्स भी करवाती थी. ही लॉस्ट हिज फादर व्हेन ही वाज इन थर्ड ग्रेड एट द वेरी अर्ली एज. बहुत ही जब उनका बचपन था एब्राइट का, तभी उसके पापा एक्सपायर हो गए थे. इसके लिए कंप्लीट रिस्पॉन्सिबिलिटी वॉज इन द हैंड्स ऑफ हिज मदर. हर मदर वुड कॉल हिम रिची. सो रिचर्ड एब्राइट का जो निकनेम था, घर पे बुलाने वाला नाम था रिची. बाय द टाइम ही वॉज इन द सेकेंड ग्रेड, Ebright had collected all 25 species of butterflies found around his hometown. जहां पर रीडिंग में वो रहते थे उसके आसपास, hometown यानी जहां पर वो रहते थे उसके आसपास, all 25 species means प्रजातियां उन्होंने butterflies की collect कर ली थी. At the age when he was only in second class, Richard said that this would have been end of his butterflies collection, but her mother gave him a children's book called The Travel of Monarch X. Richard ne apne aap mein aisa conclude kar liya tha ki bas ye 25 species hi butterflies ki ho sakti hain, that means maine sare butterflies ko cover kar liya hai. But us time pe रिचर्ड एब्राइट की मदर ने एक बुक गिफ्ट किया था, एंड द टाइटल फॉर दैट बुक वॉज द ट्रेवल ऑफ मोनार्क एक्स. व्हाट वॉज द कंटेंट इन दैट बुक? दैट बुक विच टोल्ड हाउ मोनार्क बटरफ्लाईज माइग्रेट टू सेंट्रल अमेरिका ओपन द वर्ल्ड ऑफ साइंस टू रिचर्ड. उस बुक में मेंशन किया हुआ था कि जो मोनार्क बटरफ्लाईज होती हैं, मोनार्क आर वन टाइप ऑफ स्पीशीज इन बटरफ्लाईज, वो सेंट्रल अमेरिका कैसे माइग्रेट होती हैं, उसकी रिसर्च के पीछे रिचर्ड एब्राइट लग गए. और दिस वाज द टर्निंग पॉइंट फॉर रिचर्ड एब्राइट इन द वर्ल्ड ऑफ साइंस. जैसे ही उनको ये बुक उसकी मदर ने गिफ्ट किया, तब से वो साइंस की दुनिया में हो गए थे. एट द एंड ऑफ बुक रीडर्स वर इनवाइटेड टू हेल्प स्टडी बटरफ्लाई माइग्रेशन. बुक में एंड में लिखा हुआ था कि अगर आपको बटरफ्लाईज के माइग्रेशन के बारे में थियोरी जानना है, आपको स्टडी करना है, आपको उसके अंदर डीप नॉलेज कर लेना है, तो यू आर इनवाइटेड. दे वर आस्क्ड to take butterflies for research by Dr. Frederick A. Yockhart of the University of Toronto, Canada. Anyone who found the butterfly was asked to send the tag to Dr. Yockhart. वो लोग वहां पर butterflies के ऊपर tagging करते थे. Tagging करते थे means उनके ऊपर एक sticker sort of लगा देते थे, और फिर वो टैग वाला बटरफ्लाई किसी को भी कहीं पे भी मिलता है तो वो उन्हें कहां पहुंचाना है, डॉक्टर यॉर्कहार्ट तक पहुंचाना है, टोरंटो यूनिवर्सिटी में, कनाडा में. इफ यू ट्राई टू कैच देम वन बाय वन, यू वोंट कैच वेरी मच, बिकॉज आप सबने देखा होगा कि तितलियां पकड़ना, बटरफ्लाईज पकड़ना, इट्स नॉट ईजी. जब आप भी छोटे थे तब आप भी यही काम करते थे गार्डन में. जैसे ही वो प्लांट के ऊपर थोड़ी देर के लिए रेस्ट लेती थी और अपने विंग्स को वो क्लोज करती थी, वी यूज टू गो एंड कैच दैट बटरफ्लाई, बट इट वॉज नॉट ईजी. सो रिचर्ड रोज अ फ्लोक ऑफ बटरफ्लाईज. ही वुड कैच अ फीमेल मोनार्क.
मोनार्क इज वन टाइप ऑफ बटरफ्लाई. स्पीशीज हैं, एक प्रजातियां हैं मोनार्क, उनको वो पकड़ते थे और टेक देयर एग्स एंड रेज देम इन हिज बेसमेंट थ्रू देयर लाइफ साइकिल फ्रॉम एग टू कैटरपिलर, फ्रॉम कैटरपिलर टू प्यूपा एंड प्यूपा टू अडल्ट बटरफ्लाई. एक फीमेल को वो पकड़ लेते थे और उसके एग से लेके जब तक वो अडल्ट बटरफ्लाई हो जाता था तब तक वो उन्हें अपने घर के बेसमेंट में उनको रहने का होता था. दैट मींस वी कैन से कि उन सारे बटरफ्लाईज को वहीं पे बसेरा मिला हुआ था और वो स्टडी करते थे. आई विल शो यू द लाइफ साइकिल ऑफ बटरफ्लाईज. नाउ दिस इज बटरफ्लाई lays his eggs on the leaves. ऐसे आप देख सकते हैं कि leaves के ऊपर वो अंडे छोड़ती है. And then it comes to larva, that is caterpillar बनता है उसमें से. caterpillar में से वो pupa बनता है और pupa में से फिर वो वापस से adult butterfly बन जाता है. This is the butterfly life cycle. I hope this is clear कि वो egg लेकर पहले butterfly पकड़ते थे फीमेल, फिर वो एग्स, एग्स टू कैटरपिलर, कैटरपिलर टू प्यूपा एंड अगेन प्यूपा टू अडल्ट बटरफ्लाई. दिस लाइफ साइकिल गोज ऑन एंड ऑन. देन ही वुड टेक द बटरफ्लाईज विंग्स एंड लेट देम गो. फॉर सेवरल इयर्स हिज बेसमेंट वॉज होम टू थाउजेंड्स ऑफ मोनार्क्स इन डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट. बहुत सारे मोनार्क बटरफ्लाईज को अपने घर के बेसमेंट में उन्होंने संभाले रखा था. He got a hint of what a real science is when he entered county science fair and lost. उन्होंने जब एक बार साइंस फेयर में अपने आप को एनरोल किया था और वहां पर जब उनको प्राइज नहीं मिला, जब वो विन नहीं कर सके, उस टाइम पे उन्हें पता चला व्हाट इज द रियल साइंस. ही सेड दैट इट वाज अ सैड फीलिंग टू सिट देयर एंड नॉट गेट एनीथिंग व्हाइल एवरीबॉडी एल्स हैड वन समथिंग. एब्राइट सेड, एब्राइट कहते हैं मुझे बहुत दुख हो रहा था, मुझे बहुत खराब लग रहा था कि जब उस साइंस फेयर में हर एक ने, किसी ना किसी ने अपने अपने अच्छे एक्सपेरिमेंट्स किए हैं और उन्होंने वो लाइव एक्सपेरिमेंट्स को, मॉडल्स को पेश किया है, उन सबको कुछ ना कुछ नॉलेज मिल रहा है. दे आर विनिंग सम ऑफ द अवार्ड्स, वेयर एज आई वॉज सिटिंग लाइक आइडियल ओनली. हिज एंट्री वॉज स्लाइड्स ऑफ फ्रॉग टिश्यूज विच इज शोड अंडर अ माइक्रोस्कोप. उन्होंने क्या दिखाया था, ये एक्सपेरिमेंट दिखाया था अंडर माइक्रोस्कोप. माइक्रोस्कोप का यूज करके फ्रॉग टिश्यूज की स्लाइड्स उन्होंने प्रिपेयर की थी. ही रियलाइज्ड दैट विनर्स हैड ट्राइड टू डू रियल एक्सपेरिमेंट्स. उन्हें फर्क पता चला, उन्हें डिफरेंस पता चला कि व्हाई दे हैव वन एंड व्हाई आई हैव लॉस्ट इन साइंस फेयर, बिकॉज दे हैव डन रियल एक्सपेरिमेंट्स. और उन्होंने स्लाइड्स बनाए थे, उन्होंने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन किया था. एंड ही डिसाइडेड दैट फॉर द नेक्स्ट ईयर ही हैज टू डू समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी देन अदर्स. सो दिस इज द पॉइंट वेयर ही रियलाइज्ड दैट एंड ही इन हिमसेल्फ डिसाइडेड दैट आई वॉन्ट टू अचीव समथिंग एंड फॉर अचीविंग वॉट ही थॉट that I will do something extraordinary which others won't do. जो दूसरे नहीं कर पाएंगे कुछ ऐसा मैं कर दिखाऊंगा. So students, here you can take the moral that आज दिन तक आपका up to 9th standard जो भी हुआ, it's okay and fine. But now in 10th standard you will achieve something for yourself. So he asked to Dr. Yorkhart, professor of Toronto, Canada, for suggestions, and back came a stack of suggestions. सिर्फ डॉक्टर यॉर्कहार्ट से उन्होंने suggestions मांगे और डॉक्टर यॉर्कहार्ट ने पूरा भंडार suggestions का उन्हें दे दिया. For his 8th grade project, so when he was in 8th standard, Albright
tried to find the cause of viral disease that kills nearly all monarch caterpillars every few years. उन्होंने एक रिसर्च वर्क स्टार्ट किया व्हेन ही वाज इन 8th ग्रेड. उनका ये प्रोजेक्ट उनको मिला हुआ था कि क्यों जो मोनार्क बटरफ्लाइज होती हैं, जब वो एग से कैटरपिलर में आते हैं और कैटरपिलर जब वो बनते हैं तो बहुत सारे कैटरपिलर्स मर जाते हैं, कौन सी एक बीमारी उन्हें हो जाती है. एब्राइट थॉट द डिजीज माइट बी कैरीड बाय अ बीटल. वो मक्खी की वजह से, जो बीटल्स होते हैं उनकी वजह से उन्होंने सोचा कि बटरफ्लाइज जो हैं एट द स्टेज ऑफ कैटरपिलर्स वो मर जाती हैं. सो ही रोज कैटरपिलर्स इन द प्रेजेंस ऑफ बीटल्स. फिर उन्होंने कैटरपिलर्स को अपने सामने डेवलपमेंट के लिए रखा और साथ ही साथ में बीटल्स के साथ कैटरपिलर्स को रखा गया, क्योंकि उन्हें ये डाउट आता था कि बीटल्स जो हैं वो कहां पर जाते हैं उड़े और उड़कर वो कैटरपिलर्स के यहां पर आती हैं, जिसकी वजह से उनको बीमारी हो जाती है और वो कैटरपिलर्स बेचारे मर जाते हैं. इसके लिए उन्होंने कैटरपिलर्स एंड बीटल्स के प्रेजेंस में ये पूरा स्टडी किया. बट ही डिड नॉट गेट एनी रियल रिजल्ट. ऐसा तो नहीं था कि जस्ट बिकॉज ऑफ बीटल दीज कैटरपिलर्स डाई. बट ही वेंट अहेड एंड शोड दैट ही हैड ट्राइड द एक्सपेरिमेंट. भले ही वो रीजन, वो कॉज नहीं था, बट देन टू उन्होंने ये शो कर दिया कि कैटरपिलर्स डू नॉट डाई जस्ट बिकॉज ऑफ बीटल. द नेक्स्ट ईयर हिज साइंस फेयर प्रोजेक्ट वॉज टेस्टिंग द theory that viceroy butterflies, viceroy are again one type of species, प्रजातियां हैं, copy monarchs, जो viceroy butterflies हैं, वो monarch butterflies को copy करते हैं. The theory was that viceroys look like monarchs because monarchs don't taste good to birds. जो birds होते हैं, वो monarch butterflies को नहीं खाते हैं, और वो किसको खा जाते हैं? Viceroys को खा जाते हैं. Viceroys, on the other hand, do taste good to birds. That means, completely viceroy and monarchs देखने में सेम होते हैं. Monarch बच जाती है और viceroys खाए जाते हैं. किसके द्वारा? Birds के द्वारा. Viceroys copy करते हैं. एकदम similar उनका appearance होता है. But taste-wise, viceroys अच्छी लगती हैं किनको? Birds को. So the more they look like monarchs, the less likely they are to become a bird's dinner. जितनी copy दिखने में अच्छी लगती हैं, same to same लगती हैं viceroy and monarchs, but birds के द्वारा monarchs कम खाए जाते हैं in comparison to viceroys. Albright's project was to see whether in fact birds would eat monarchs. तो Albright का project क्या था? कि वो देखना कि क्या birds monarch को खाती हैं कि नहीं. He found that a starling would not eat ordinary bird food. तो जब Albright ने स्टडी किया तो ये पता चला कि जो starling birds हैं, starling are one type of birds, वो ordinary bird food को नहीं खाते हैं. It would eat all the monarchs it would get. एक starling ही ऐसे birds हैं जो जितने भी मोनार्क मिले वो खा जाते हैं, बाकी के सारे बर्ड्स मोनार्क को छोड़ देते हैं और वाइसरॉय को खाते हैं. और एक ही स्टारलिंग बर्ड ऐसा है जो सारे जितने मोनार्क्स उनको मिलते हैं वो खा जाते हैं और वाइसरॉय को नहीं खाते हैं. दिस प्रोजेक्ट वॉज प्लेस्ड फर्स्ट इन द जूलॉजी डिविजन एंड थर्ड ओवरऑल द काउंटी साइंस फेयर. सो ये एक्सपेरिमेंट ने Albright को फर्स्ट पोजीशन मिलाया जूलॉजी डिवीजन में और थर्ड रैंक उनका आया था काउंटी साइंस फेयर में. साइंस फेयर जो वहां पे लोकली कंडक्ट किया जाता था उसमें. इन हिज सेकेंड ईयर इन द हाई स्कूल रिचर्ड Albright बिगैन द रिसर्च दैट लेड टू हिज डिस्कवरी ऑफ एन अननोन इंसेक्ट हार्मोन. नेक्स्ट इनका प्रोजेक्ट था हार्मोन के बारे में स्टडी करना व्हेन ही वॉज in the second year of high school.
Indirectly, it was led to his new theory on the life of cells, hormone insect. उन्होंने नया थ्योरी इन्वेंट किया दैट वॉज लाइफ ऑफ सेल्स. द क्वेश्चन ही ट्राइड टू आंसर वॉज सिंपल. बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन के पीछे उन्होंने एक अपना थ्योरी बनाया था. क्वेश्चन था, व्हाट इज द पर्पस ऑफ 12 टाइनी गोल्ड स्पॉट्स ऑन अ मोनार्क प्यूपा. जो मोनार्क टाइप का बटरफ्लाई है, at the stage when that monarch butterfly is pupa, तो उस टाइम पे उसके बॉडी के ऊपर 12 छोटे छोटे गोल्ड स्पॉट्स क्यों होते हैं. Everyone assumed the spots were just ornamental, Ebright said, but Dr. Yorkhardt didn't believe it. To find the answer, Ebright and another excellent science students first had to build a device that showed that the spots were producing a hormone necessary for butterflies full development. सबको ऐसा लगता था कि जो 12 gold spots हैं वो उनकी beauty में add up होते हैं, वो उन्हें एनहेंस करते हैं ब्यूटीफुल दिखने के लिए और वो जस्ट ऑर्नामेंटल हैं. नहीं, एब्राइट और उनके साथ एक साइंस के स्टूडेंट ने एक ऐसा मशीन, एक ऐसा डिवाइस निकाला जिसकी वजह से एक रिसर्च, एक इन्वेंशन हुआ कि वो 12 टाइनी गोल्ड स्पॉट्स जो होते हैं, all those gold spots help that pupa to develop a hormone which would ahead help a butterfly for its development. वो जो spots हैं वो एक hormone को produce करेंगे और उस hormone की वजह से वो pupa में से आगे का process उसका adult butterfly का हो सकता है. वो स्टेज को आगे बढ़ाने का एक हार्मोन क्रिएट करते हैं 12 गोल्ड स्पॉट्स. दिस प्रोजेक्ट वन एब्राइट फर्स्ट प्लेस इन द काउंटी फेयर एंड एंट्री इनटू द इंटरनेशनल साइंस एंड इंजीनियरिंग फेयर. जो उनका साइंस फेयर होता था वहां पे वो प्रोजेक्ट को फर्स्ट रैंक, फर्स्ट ग्रेड मिला और साथ ही साथ एब्राइट को पोजीशन मिला कि वो इंटरनेशनल साइंस एंड इंजीनियरिंग फेयर में अपना कदम रख सकते हैं. व्हाट वाज दैट? उन्होंने ये प्रूफ कर दिया कि वो जो गोल्ड स्पॉट्स होते हैं दोज प्रोड्यूस अ हार्मोन व्हिच वाज नेसेसरी फॉर बटरफ्लाइज फुल डेवलपमेंट. सो दिस वाज, वी कैन कंसीडर द change in the world of science by the only one book given by his mother. Itne aage wo badhte gaye. There he won third place for zoology. International level pe unhe third rank mila. He also got a chance to work during the summer at the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. As a high school junior, Richard Ebright continued his advanced experiments on the monarch pupa. और आगे ही आगे एडवांस अंदर ही अंदर वो स्टडी में मोनार्क जो बटरफ्लाइज थी उनकी स्टडी में वो आगे बढ़ते जा रहे हैं. That year his project won first place at the International Science Fair and gave him another chance to work in the Army Laboratory during the summer. So this was the life journey of Richard Ebright in the world of science. I hope this is clear to you people what was the making of a scientist. Now students, your today's task is, I have displayed you 5 questions. You are supposed to write these 5 questions in your notebook. Do not forget to write introduction to each and every answer.
study well, keep your work updated. All the very best. Thank you and have a nice day.